آداب سلام نمستے ہیلو یوٹیوب، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیورٹ چینل جان بلیک نیٹورک جے بی این، اور میں آپ کا ہوسٹ اینڈ دوست. آج ایک ایسا فون کے ریویو پہ آیا ہوا ہے ہم، جس کا جرنی بہت ہی لانگ ہے. بہت پہلے یہ فون مارکیٹ میں لایا گیا تھا، اس کا دو ویریئنٹ. تب اس کا پرائس تھا قریباً 17,000 کے آس پاس، جو دو تین سال میں گھٹتے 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 اب آ کے پہنچا ہے 10,000 کے آس پاس. ہاں، ہم لوگ بات کر رہے ہیں لینوو فیب 2 کا. لینوو فیب 2 جب لانچ کیا گیا تھا، اراؤنڈ 16,999 روپیز پہ شاید لانچ کیا گیا تھا، جو گھٹتے گھٹتے آج آ کے رکا ہوا ہے 10,000 روپیز پہ. شاید ہم یہ دیکھ سکتے ہیں بعد میں بھی کبھی اس کا پرائز اور گھٹ جائے، یا پھر کمپنی نے فون ہی بند کر دے. تو بہت سارے لوگ یہ فون یوز کر چکے ہیں، بہت سارے لوگ اس کا ریویو دے چکے ہیں، بہت سارے لوگوں کے ان پہ نیگیٹو امپریشن بھی ہے. تو سب کچھ سائٹ میں رکھتے ہوئے چلیے آج دیکھ لیتے ہیں فون کو ایک بار اور ایک بار فل ریویو کے ساتھ. تو ریویو کرنے سے پہلے چلیے اس کا ڈیٹیلز فٹافٹ بول دیتے ہیں آپ کو. تو یہ فون دو کلر میں آتا ہے، چیمپئن گولڈ اینڈ بلیک پہ. یہ فون آتا ہے 3 GB ریم اور 32 GB روم کے ساتھ. اس کا اور ایک ویریئنٹ تھا جو کہ ہے 2 GB ریم اور 16 GB روم کے ساتھ، جو کہ ابھی مارکیٹ میں اویلیبل ہے نہیں. آپ آف لائن پہ شاید مل سکتا ہے، لیکن آن لائن پہ تو کہیں پہ اویلیبل ہے نہیں. اس کا یہ 6.4 inch HD ڈسپلے کے ساتھ آتا ہے. اس کا ایک کمپیٹیٹر ہے جو ہے MI Max، جو اس کا بہت ہی عمدہ ایک کمپیٹیٹر ہے اس فون کا. یہ 13 MP بیک کیمرہ اور 5 MP فرنٹ کیمرے کے ساتھ آتا ہے. ایک بات میں یہاں پہ بول سکتا ہوں کہ اس فون کا فرنٹ کیمرہ بہت ہی اچھا ہے، کیونکہ میں اس کا فوٹو ریویو کرنے والا ہوں. جب میں اس کا فوٹو ریویو کروں گا تو آپ دیکھ لینا، اس کا فرنٹ کیمرہ بہت ہی اچھا ہے. پتہ نہیں لوگ اس کا فرنٹ کیمرے کو لے کے اتنا کیوں بولتے ہیں، لیکن اس کا فرنٹ کیمرہ بہت ہی اچھا ہے. یہ 4050 MHz لیون پالیمر بیٹری کے ساتھ آتا ہے. یہ ڈوئل سم فون ہے، لیکن یہ ہائبرڈ سم سلاٹ دیا گیا اس پہ. یہ او ٹی جی سپورٹ کرتا ہے. ہائبرڈ سم سلاٹ کا مطلب کو پتا ہی ہے کہ دو سم کارڈ یا پھر ایک سم ایک میموری کارڈ آپ لگا سکتے ہیں اس کو. یہ اینڈرائڈ 6 کے ساتھ آتا ہے، جو کہ اپ گریڈیبل نہیں ہے، کیونکہ اب تک لینوو کی طرف سے ایسے کوئی بھی نوٹس نہیں دیا گیا ہے کہ یہ اپ گریڈ ہو سکتا ہے بعد میں. یہ وولٹی فون ہے، مطلب آپ کا جیو فون اس میں سپورٹ کر سکتا ہے. یہ 128 GB تک یہ ایکسپینڈیبل ہے. یہ فل ایچ ڈی ویڈیو ریکارڈنگ نہیں کر سکتا ہے. اس کا ویڈیو ریزولوشن ہے 1080p تک. اس میں بلوٹوتھ کا ورژن دیا گیا ہے 4، جو کہ بہت ہی پرانا سا ایک بلوٹوتھ ہے. ہوگا بھی کیوں نہیں، کیونکہ یہ فون ہی بہت پرانا ہے، تو ورژن تو دیا گیا ہے ہی پرانا. یہ جی پی ایس کو سپورٹ کرتا ہے، جو کہ گوگل میپ کی طرف سے آتا ہے. اس میں جی سینسر دیا گیا ہے، جو کہ ایک بہت ہی اچھا چیز ہے، جو کہ آج کے ڈیٹ میں بہت سارے فون پہ نہیں ملتا ہے. پی سینسر، ایل سینسر، ای کمپر، جائیڈوسکوپ، ہال سینسر، سارے سب کچھ جو ایک بیسک فون پہ رہتا ہے اور ایک ایڈوانس فون پہ رہتا ہے، دونوں ہی سینسر اس میں دیا گیا ہے، جو ایک بہت ہی بہترین چیز ہے. ایف ایم اس پہ دیا گیا ہے. اس کا ایف ایم کا ریکارڈنگ کا جو فارمیٹ سپورٹ کرتا ہے وہ ہے MP3. تو یہ تھا اس کا ڈیٹیلز، پورا ڈیٹیلز. تو چلیے جھٹ پٹ اس کا اور کچھ نہ دیکھتے ہوئے ہم چلتے ہیں اس کا فون کے ان باکسنگ اور ریویو پہ. چلیے شروع کرتے ہیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے دو بات آپ کو بتا دیں. ویڈیو کے نیچے ایک لال سا بٹن ہے جہاں پہ لکھا ہوا ہے سبسکرپشن، وہاں پہ کلک کرنا مت بھولیے. اگر آپ لوگوں کو ہم لوگوں کا ویڈیو، تو ہم لوگ ایسے بہت سارے ویڈیو لاتے رہتے ہیں، تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. اور ایک بات، سبسکرائب بٹن کے بعد ایک بیل سمبل ہے، اس بیل سمبل کو ایک بار ٹنگ ٹانگ کرنا مت بھولیے. مطلب بیل سمبل کو ایک بار کلک کرنا مت بھولیے. وہ بیل ہی آپ کو ہم لوگوں تک آسانی سے پہنچا سکتا ہے. تو پھر بیل کو بجاتے رہیے اور ہم لوگوں سے جڑتے رہیے. چلیے شروع کرتے ہیں. میں آج آپ کے لیے لایا ہوں اور ایک نیا ریویو یونٹ. یہ ہینڈ سیٹ بہت ہی پرانا ہے، ایکچولی بہت ہی پرانا ہے. بہت سارے لوگ اس کو یوز کر چکا ہے، بہت سارے لوگ اس کا ریویو دے چکا ہے. پھر بھی
आज हमने ये गिमिक फिर से एक बार रिव्यू करने के लिए लाए हैं, तो देखते हैं आप लोग अच्छा लगता है कि नहीं। आज हम लेके आए हैं फैब लिनोवो की ओर से फैब टू जो कि चैंपियन गोल्ड में अभी कुछ देर पहले फ्लिपकार्ट पर बंदा हमें ये डिलीवरी देके गया, तो अभी तक हमने पैकेट ओपन नहीं किया, तो चलिए इसे शुरू करते हैं और पैकेट को ओपन करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो ये है फ्लिपकार्ट का पैकेट जो कि पूरा फुल पैक्ड है, आप देख सकते हैं पूरा पैक्ड है। तो चलिए इसे अनबॉक्स और अनसील्ड करते हैं। चलिए ये क्रंची है, क्रंची चलिए इसे काटते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे शायद कितना पूरा यूनिट रिव्यू करने में फायदा क्या है। हमने सोचा चलिए बहुत सारे लोग रिव्यू कर चुका है इसका, क्योंकि हम और एक बार टच कर सकते हैं इस तरीके। तो ये ओपन हो गया, इसके अंदर बिल्ड है सारे, पैकेजिंग बहुत ही अच्छा है क्वालिटी का फ्लिपकार्ट का जैसे कि हमेशा होता है, तो इसे साइड में रखते हैं। तो ये है पैकेज, बहुत अच्छी तरह से पैक किया हुआ है, फ्लिपकार्ट का लोगो दिया है जो स्टिकर यहाँ पर दिया हुआ है। जिसे अनबॉक्स करते हैं, मतलब खोलते खोलते खोलता ये आ गया। तो ये ओपन हो रहा है इसका पैकेट। बहुत ही अच्छी तरह से पैकिंग किया है ये, और ये पैकिंग की ओपन होकर इसको हम साइड में रखते हैं। और ये है बॉक्स, बहुत ही बड़ा बॉक्स, आप देख सकते हैं इसका साइज, कितना बड़ा साइज का बॉक्स है, और होगा भी क्यों नहीं, इसके अंदर जो साइज है फोन का वो बहुत ही बड़ा है, तो इसका बॉक्स भी बहुत ही बड़ा ही होगा शायद, इसलिए बहुत ही बड़ा साइज का बॉक्स है। आप देख सकते हैं पूरा सील्ड पैक है, पूरा सील्ड है पैक इसका। तो चलो फटाफट देखते हैं बॉक्स के बाहर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे फोन का साइज के ओर से एक पिक दिया हुआ है, फैब लिखा हुआ है, लेनोवो का लोगो दिया हुआ है। साइड पे है यहाँ पे डुअल सिम है, एयर फीचर है इसका 6.4, इसका जो साइज है इसका 6.4 का ये पे लिखा हुआ है। एयर बैटरी का दिया हुआ है, साउंड डॉल्बी साउंड है इसका, उसका सिंबल दिया हुआ है। यहाँ पे पीछे इसका नंबर दिया है, ये फैब टू लिखा हुआ है, इधर में कुछ नहीं है, इधर में फैब टू लिखा हुआ है। और पीछे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं करीब आके कि लिनोवो का लोगो है यहाँ पे, उसके नीचे इसका साउंड क्वालिटी डॉल्बी साउंड का क्वालिटी लिखा हुआ है यहाँ पे। डुअल सिम है, 13 मेगापिक्सल बैक कैम विथ एयर फीचर के साथ है, एंड्रॉयड टेक्नोलॉजी, डॉल्बी साउंड, क्वाड कोर प्रोसेसर, यहाँ पे सारा सब कुछ दिया हुआ है, यहाँ पे डिटेल्स दिया हुआ है। आप देख सकते हैं प्राइस दिया लिखा हुआ है 12,000 रुपीज, मैं ये डिस्काउंट पर खरीदा हूँ अभी। तो इसका प्रोडक्ट का नंबर दिया हुआ है यहाँ पे, ये पे टैबलेट सिस्टम है यहाँ पे, वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है इसके अंदर। अच्छा यहाँ पे साइड ड्रेस दिया हुआ है, सीपीयू का नंबर दिया है 16 की मेमोरी दिया हुआ है यहाँ पे, DDR3 3GB का रैम है यहाँ पे, 32GB का ये सेट है, और इसमें एंड्रॉयड 6 है जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे मॉडल नंबर, सीरियल नंबर और बाकी सारे सब कुछ है। तो ये था बॉक्स के बाहर का चीज, चलिए अब बॉक्स को ओपन करते हैं, देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। तो ये है हमारा छोटा सा छुरी जिसे हम खोल सकते हैं, और ये खुल गया जर्मन स्नाइपर। तो खोलते हैं पैक को, ये खुल गया पैकेट, साइड में रखते हैं। तो ये है बॉक्स, इसको अनसील करते हैं। यहाँ पे दो सील दिया हुआ है, यहाँ पे लिनोवो का लोगो से, चलिए लोगो को खोलते हैं, काट डालते हैं लोगो को। ये कट गया लोगो,
और एक यहाँ पे इसको भी काट डालते हैं, ये भी कट के अब इसे बॉक्स को ओपन करते हैं। तो ये खुलने जा रहा है हमारे बॉक्स, और हमारे साथ बोलिए क्या बोलना है आपको, पता है ना, बोलिए टंटनन। ये है लेनोवो फैब 2, देख सकते हैं फैब 2 को। यह इसका फर्स्ट लुक बॉक्स ऑन ओपन होने के बाद। चलिए, इसका ह्यूज साइज है, कितना बड़ा साइज है देख सकते हैं मेरे हाथ पे। यह है मेरा 5.5 इंच का फोन, और यह है 6.5 इंच का फोन, फर्क आप देख सकते हैं दोनों में। तो ये है फोन, इसको बाद में देखते हैं, इसको साइड में रखते हुए पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर क्या दिया हुआ है। चलिए देखते हैं। यह है सिम इजेक्टर टूल, आप देख सकते हैं यह सिम इजेक्टर टूल, ये जो कि बहुत काम में आएगा कुछ देर बाद, रखते हैं। इसके अंदर दिया हुआ है कागज पत्र, सार वैल्यू वगैरह वगैरह, बहुत सारे चीज जो शायद आप पढ़ना नहीं चाहेंगे अभी फिलहाल के लिए, तो हम इसे साइड पर रखते हैं। और इस पे है, यहाँ पे दो कंटेनर है, एक नॉर्मल सा एप्पल वाला जो हेडफोन है वो दिया हुआ है, इन ईयर हेडफोन वो दिया हुआ है। देखने में क्वालिटी बहुत अच्छा लग रहा है, पता नहीं सुनने के बाद इसका क्वालिटी कैसा लगेगा, लेकिन ये है ऐसा ही है, आप देख सकते हैं इसको बहुत क्लोज से, बहुत सामने से देखिए, इसके अंदर, इसके बाहर और सब कुछ। तो ये है इसका हेडफोन, तो इसे भी साइड पे रखते हैं फिलहाल। ये एक मामूली सा नॉर्मल सा एक चार्जर का डेटा केबल, जो कि टाइप सी है शायद, हाँ शायद टाइप सी है इसका, साइड पर रखते हैं इसे। और यहाँ पे है एक और एक बॉक्स, जिसका अंदर दिया हुआ लेनोवो का चार्जर शायद, देखते हैं। हाँ ये चार्जर है, ये फास्ट चार्जर शायद, हाँ ये फास्ट चार्जर है, नहीं एक नॉर्मल सा चार्जर है ये। तो ये है इसका चार्जर, आप देख सकते हैं इसका डिटेल्स, इसको भी साइड पे रखते हैं फिलहाल। और क्या है इसके अंदर, और कुछ नहीं है, डब्बा खाली है पूरा, देख लो भाई पूरा डब्बा खाली है, बस यही दिया है हम लोग को। चलिए बॉक्स का कंटेंट को साइड पे रख देते हैं और आगे बढ़ते हैं आर्मी की तरह। चलिए इसे साइड पे रखते हैं। और फोन की ओर बढ़ते हैं, तो यह फोन टूल्स को साइड पे रखते हैं, इसके ऊपर एक स्टिकर जो है जो कि उठाना पड़ेगा, और ये हम इसको उठा दिया, ये उठाना मुझे बहुत अच्छा लगता है। चलिए इसको साइड पर रखते हैं। तो ये है इसका लुक, बहुत ही बढ़िया लुक है इसका देखने में, और हाथ में बहुत ही अच्छा लगता है। पीछे भी एक स्टिकर दिया हुआ है, चलिए इसको भी उठा देते हैं। ये उठ गया, तो ये है इसके पीछे का लुक, नीचे और एक स्टिकर है, ये बाद में उठाएंगे। आप फोन का एड्रेस दे देते हैं, यहाँ पे है स्पीकर, यहाँ पे है सेंसर, यहाँ पे है कैमरा जो कि 5 मेगापिक्सल कैमरा है। नीचे 3 बटन दिया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं 1, 2, 3 काम के लिए। साइड में है इसका पिन, नीचे है डुअल स्पीकर और एक चार्जर पोर्ट, ऊपर यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन, और है यहाँ पे हेडफोन जैक, पीछे यहाँ पे 13 मेगापिक्सल कैम और डुअल फ्लैश। नीचे दिया हुआ है लेनोवो का लोगो, डॉल्बी का लोगो और इसका रेडर्स। चलिए फटाफट, इसके बैटरी तो ओपन हो नहीं सकता, तो बैटरी को दिखाने का कोई फायदा है नहीं। और इसके साइड में है इसका वॉल्यूम ब्लॉकर और यहाँ पे ऑन ऑफ बटन, चलिए इसे ऑन करते हैं।
तो ये आ गया इसका होम स्क्रीन, वेलकम भी दिखा रहा है यहाँ पे। तो ये आ गया इसका स्क्रीन, ये है इसका मेनू बार, स्मूथ तो बहुत ही है, होगा क्यों नहीं। अच्छा ये नीचे लाइट भी चलता है इसका, देखिए लाइट भी चल रहा है। मैं जितना भी रिव्यू देखा हूँ अब तक यूट्यूब पे या कुछ भी, लाइट का जिक्र तो ही नहीं है। ओके मैं फर्स्ट टाइम देखे पर लाइट भी चलता है। तो चलिए फटाफट सेटिंग पे जाते हैं इसका। अबाउट फोन देख सकते हैं आप, यहाँ पे एंड्रॉइड 6 है, ये देखिए एंड्रॉइड 6 है यहाँ पे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं एंड्रॉइड 6 है यहाँ पे और क्या क्या है इसमें। यहाँ पे दिया हुआ है इसका मॉडल नंबर, मॉडल नंबर एंड्रॉइड का वर्जन, ये फरवरी 2007 की सिक्योरिटी पैच दिया है जो कि अपडेट होगा बहुत जल्दी। यहाँ पे दिया हुआ है 1.6 की रैम का C2 दिया हुआ है, इसका सॉफ्टवेयर का बिल्ड नंबर दिया हुआ है, 3 GB का रैम है, स्टोरेज है 32 GB, सारे क्या दिखा रहा है यहाँ पे। तो थोड़ा बैक में जाते हैं इसका देखते हैं, अभी फर्स्ट बूट के बाद इसका इंटरनल मेमोरी क्या है, मेमोरी पर चलते हैं। आप देख सकते हैं फ्री रैम है 2 GB इसका, 3 GB में से 0.88 GB इसका यूज किया हुआ है अब तक, एक बहुत ही अच्छा चीज़ है 2 GB जब फ्री होता है आपका। तो बैक में जाता है इसका, देखते हैं इसका बैटरी क्या दिया हुआ है, ये सब अभी ऑन किया हुआ है तो इसका 0% दिखा रहा है, 50% चार्ज पहले से दिया हुआ था। चलिए स्टोरेज में जाते हैं, देखते हैं, आप देख सकते हैं 32 GB में से ओनली एंड ओनली 7 GB यूज किया हुआ है, मतलब आपको मिल रहा है पूरा का पूरा इंटरनल मेमोरी जो कि सिस्टम ले रहा है ओनली 6 GB, बाकी सारे ले रहा है, ये सब है इसका। ऊपर से बोल रहे ये पे लैन है मतलब वाईफाई है, इसके पर ब्लूटूथ सिंकर डेटा यूजेज डिस्प्ले साउंड सब कुछ, एप्स बैटरी यूजर अकाउंट गूगल्स बैकअप जैसे डेट एंड टाइम्स शेड्यूल ऑन ऑफ एक्सेसिबिलिटी ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत कुछ चीजें यहाँ पे। डिस्प्ले में देख सकते हैं आप ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया हुआ है, स्लीप टाइमर वेदर पर ट्रेडिंग दिया हुआ है, नोटिफिकेशन है यहाँ पे, तो सब कुछ यहाँ पे है यहाँ पे। तो चलिए इसका और एक फीचर देख लेते हैं जो कि बहुत ही चर्चा में है अभी, वो है कैमरा फीचर, ठीक है। तो इसका कैमरा यहाँ पे ऑन कर लेते हैं, तो ये है इसका कैमरा। इसका कैमरा बहुत सारे लोग ने बहुत ही बोला है बहुत ही बकवास कैमरा है, तो ये आज देख लेते हैं कैमरा बकवास है कि नहीं है। तो मैं कुछ लेता हूँ जिसके ऊपर इसको एडजस्ट करना पड़ेगा। चलिए ये छोटा सा टेडी है, बहुत ही छोटा सा, चलिए इसको देखते हैं, यहाँ पे रखते हैं और देखते हैं इसका कैमरा कितना बकवास है। बहुत ही फास्ट कैमरा है, ये सेव हो गए यहाँ पे। देखिए जो लोग बोलते थे इसका कैमरा बहुत ही बकवास है, उन लोगों के लिए मैं बोलना चाहता हूँ, पता नहीं आप लोगों को कौन सा मॉडल मिला इसका, लेकिन इसका कैमरा सीरियसली बहुत ही अच्छा है, ये लो लाइट में इतना अच्छा पिक लिया। देखिए टैप और क्लिक, देखिए इससे अच्छा कितना अच्छा पिक इसे ज्यादा आप एक्सपेक्ट करते हैं एक फोन से, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा। चलिए एक छोटा सा चीज लेते हैं जो बहुत ही छोटा होता है, जैसे कि ये वाला चार्जर को लिखा हुआ है यहाँ पे, बहुत ही छोटा सा साइज है, चलिए इसको देखते हैं ये कितना क्लियर रहता है। हो गया, आप देखिए आप देख पा रहे हैं कितना क्लियर है, हर एक वर्ड की क्लैरिटी कितना अच्छा है इसका, हर एक चीज। चलिए इससे भी छोटा कुछ लेते हैं, इससे छोटा क्या नहीं, इससे छोटा। चलिए मेरे पास एक दवाई का एक बोतल है, इसका जो एक लिखा हुआ है ये बहुत ही छोटा है,
आंखों में कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो देख नहीं पाएंगे इतना छोटा लिखा है। चलिए इसको देखते हैं ये क्या कर सकता है इसके साथ। ये मैंने टैप किया, और ये मैंने क्लिक किया। चलिए देखते हैं, इसको भी जूम किया, आप देख सकते हैं कितना क्लियर है ये सब कुछ। देखिए कितना क्लियर है, देख लीजिए शायद आप लोग। तो ये लो लाइट में बहुत ही अच्छा है। चलिए इसके फ्रंट कैमरा देखते हैं। तो ये है इसका फ्रंट कैमरा, एक पिक भी लेते हैं। चलिए ये इसका फ्रंट कैमरा का पिक है, देखिए क्लैरिटी देख रहे शायद क्लैरिटी इसका। तो ये था ये फोन, तो आप देख चुके इसका कैमरा फ्रंट और बैक। अभी मैं आपको इसका कैमरा का और कुछ फीचर्स बताऊंगा जो कि इसमें है। HDR मोड देख सकते हैं आप, मतलब क्लोज ले लो इसको, इसमें HDR मोड। यहाँ पे कुछ बहुत सारे मोड भी है, जैसे कि है AR मोड, ग्रुप सेल्फी वाला मोड, पैनोरामा मोड और नाइट मोड। AR मोड वो होता है कि कुछ लाइव एनिमेशन इस पर आता है, जैसे कि आप कभी भी कहीं भी किसी भी चीज को आप जूम करें या पिक ले तो वहां पे आप लाइव एनिमेशन डाल सकते हैं उस पर। तो ये आ रहा है AR मोड का स्क्रीन बहुत सारे नोटिफिकेशन के साथ, शायद देखिए आप एक बिल्ली, लेकिन ये बिल्ली है ना, अरे ये रहा ये रहा ये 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 रहा ये रहा बिल्ली, ये रहा एक छोटा सा बिल्ली। यहाँ पे और भी ऑप्शन है, यहाँ पे साइड पे आप देख सकते, ये लेजर है, ये लेजर को आप जहां जाएगा ये लेजर, ये बिल्ली वहां पे आएगा, ठीक है। ये लेजर है, एक फिश है यहाँ पे, ये फिश भी है यहाँ पे, ये देखिए हमने फिश दिया वो खा रहा है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे और भी ऑप्शन है सारे, ये ड्रैगन है एक, ये देखिए ये ड्रैगन आ गया, एनिमेटेड ड्रैगन। अच्छा ये आ गया एक, एक प्रिंसेस आ गया फोन बैठा हुआ, और ये एक डॉगी आ गया, इसको हम कुछ कर भी सकते हैं। ये देखिए सो गया, ये देखिए सो गया, ये देखिए नन्हा सा डॉगी देख सकते हैं आप, यहाँ पे है ये। यहाँ पे बहुत सारे फुटबॉल भी है, और एक ऑप्शन भी है यहाँ पे हड्डी का ऑप्शन जो कि आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ये मैंने फेंका, ये गया ले लो, ये बहुत ही कूल फीचर है फोन का। तो ये था फोन का दोनों फीचर, दो फीचर था फोन का। ये कैमरे पे लॉट आए, यहाँ पे इसका डिटेल्स ऑप्शन, ये ऑप्शन है यहाँ पे, ये सब है ऑप्शन है। यहाँ पे काउंटडाउन स्टार्ट है, यहाँ पे एक्सप्लोरर है, साउंड लोकेशन है, सीन्स एंड मोड है, सब कुछ वीडियो रेजोल्यूशन पे देख सकते हैं। यहाँ पे ये फुल रेजोल्यूशन है, यहाँ पे 1080p फोटो साइज भी यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही बड़ा साइज का फोटो है। तो ये बैलेंस ऑटो बैलेंस दिया हुआ है, यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है। तो ये था इसका कैमरा रिव्यू, ये है इसका फोन का कैमरा रिव्यू। तो फिलहाल के लिए इतना ही, इसका बाकी रिव्यू के लिए बने रहे हमारे साथ, हम बहुत ही जल्द लौटेंगे इसका गेमिंग रिव्यू और बाकी सारे रिव्यू लेके। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अलविदा।